अब इसकी माँ को दूध पिला रहे हैं। देखो बेचारी इतनी ज़्यादा भूखी है, और इस गली में ना इस बच्चे को कोई भी खाना नहीं देता, और इसके 7 बच्चे हैं, उनको भी कोई खाना नहीं देता। हमने ये अच्छे से बिछा दिया है, और हम सारे बिल्ले को, अरे चिल्लाना नहीं है। मेरे को लगता है इसको थोड़ा सा और भूख लगी है, तो हम थोड़ा सा दूध और डाल देते हैं। इसको भी थोड़ी और भूखी लगी, थोड़ा थोड़ा पिलाएंगे अभी इनको ना, बच्चे हैं छोटे क्योंकि। पियो पियो, हाँ पियो पियो पियो, दूध ढूंढो, कहाँ पे है दूध। पूरा मुंह ही, ले मैं पिलाती हूँ, ले अभी पीना